रायबरेली में संदिग्ध परिस्थितियों में आग की चपेट में आया युवक। रेलवे स्टेशन पर जलता हुआ दिखा युवक। युवक की चीख पुकार सुनकर मचा हड़कंप। लोगों ने युवक को अस्पताल में किया भर्ती। इलेक्ट्रिक बॉक्स के चलते कर्ट की चपेट में युवक के आने की जताई जा रही आशंका। रेलवे स्टेशन में लगा है इलेक्ट्रिक बॉक्स। मानसिक रूप से विक्षिप्त बताया जा रहा युवक। बछरावा क्षेत्र के रेलवे स्टेशन परिसर की घटना। रायबरेली से इस वक्त की बड़ी खबर। रायबरेली में संदिग्ध परिस्थितियों में आग की चपेट में आया युवक। रेलवे स्टेशन पर जलता हुआ दिखा युवक। युवक की चीख पुकार सुनकर मचा हड़कंप। लोगों ने युवक को अस्पताल में किया भर्ती। इलेक्ट्रिक बॉक्स के चलते कर्ट की चपेट में युवक के आने की जताई जा रही आशंका। रेलवे स्टेशन में लगा है इलेक्ट्रिक बॉक्स। मानसिक रूप से विक्षिप्त बताया जा रहा युवक। बछरावा क्षेत्र के रेलवे स्टेशन परिसर की घटना।